हेलो एवरीवन गाइस, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे हो। फ्रेंड्स देखिए, अभी हो रही है शाम और अभी मैंने अपने पौधों में पानी दिया है और अपने कपड़े, जो मेरे कपड़े ऊपर सूख रहे थे, उन्हें उतार के लाई हूँ। मतलब शाम को जो भी काम होता है वही मेरा हो रहा है अभी। और बच्चे टीवी देख रहे हैं। बच्चों को मुझे दूध देना है, अभी अपने लिए चाय बनानी है थोड़ी सी। कान्हा जी यहाँ पर बैठे हुए हैं, देखिए। राधे राधे लड्डू। लड्डू यहाँ पर बैठे हुए हैं, बच्चे टीवी देख रहे हैं। हेलो, क्या देख रहे हो? ओके, बच्चे टीवी देख रहे हैं, मुझे देना है अभी बच्चों को दूध। तो चलिए बच्चों का दूध बना लेती हूँ। और मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही है उबासी को माउथ में होल्ड करने की, बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है। अभी मैं वही वीडियो बनाने वाली हूँ, माउथ में होल्ड करने की उबासी को। देखते हैं मुझसे हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। सो फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि मैंने अभी आप सबको बताया ही है, मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही है उबासी होल्ड, माउथ में होल्ड करने की। तो चलिए ट्राई करते हैं मैं कैसे कर पाती हूँ उबासी माउथ में होल्ड। वैसे मैं कर ही लेती हूँ, क्योंकि ऐसे पूरा माउथ ओपन करके मुझे उबासी लेना पसंद ही नहीं है। अपने आप से ही मुझे पसंद नहीं है पूरा माउथ ऐसे ओपन करके उबासी लेना। ऐसे मैं उबासी लेती हूँ तो हमेशा मैं अपने माउथ में होल्ड ही करती रहती हूँ उबासी। तो चलिए ट्राई करते हैं। और अभी हो रही है शाम और अभी मैं कान्हा जी को मैंने दी है चाय और लौकी काटने जा रही हूँ। देखिए, अभी मुझे बनानी है लौकी, तो मैंने सोचा मैं लौकी भी कट करती रहूँगी और इसके बीच अगर मुझे उबासी आती तो मैं इसको होल्ड करने की प्रैक्टिस भी करती हूँ और आपकी रिक्वेस्ट भी पूरी हो जाएगी। लेकिन एक साथ एक बार ही उबासी आती है, इतनी सारी उबासी कैसे आएगी एक साथ, ये सोच रही हूँ मैं। चलिए ट्राई करते हैं, देखते हैं। अभी फ़िलहाल मैं लौकी को कट कर लेती हूँ। लौकी कट करते करते आप सबसे बातें भी हो जाएंगी और मेरी ये भी चैलेंज भी शायद मैं कंप्लीट कर पाऊँ। देखिए, वैसे तो मैंने रात ही उबासी माउथ में होल्ड करने वाली वीडियो मैंने रात बनाने की सोचा था। मैंने बोला था मॉर्निंग तक आ जाएगी, लेकिन वो नहीं आ पाई। क्योंकि अगर मुझे आएगी नहीं उबासी तो मैं माउथ में होल्ड कैसे करूँगी, ये बताइए आप। अभी दोपहर का टाइम है, अभी दोपहर का टाइम हो रहा है। अभी देखिए होने वाली है दोपहर, और दोपहर में आप सबको पता ही है, सबको नींद आती है। तो इसलिए मैंने सोचा है मैं अभी अपनी वीडियो को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो चलिए ट्राई करते हैं। भाई हम भाई मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ। मैंने पूरी कोशिश की है। सो फ्रेंड्स देखिए, मैंने पूरी कोशिश की है माउथ में होल्ड करने की। आई होप आप सबको वीडियो पसंद आई हो। अगर नहीं पसंद आए तो प्लीज़ एक बार मैं फिर से ट्राई करूँगी। आप सब मुझे बता देना, जिसकी भी रिक्वेस्ट थी वो मुझे बता देना वीडियो सही बनी है या नहीं बनी है। क्योंकि फ़र्स्ट टाइम था तो शायद सही नहीं बनी हो। अगर सही नहीं होगी, अगर आप सबको सही नहीं लगेगी तो आप सब प्लीज़ मुझे कमेंट करना, मैं फिर से ट्राई करती हूँ एक बार। सो डन, थैंक यू।
सो फ्रेंड्स देखिए, मैंने लाइट इसलिए बंद की है क्योंकि अगर मुझे नींद आएगी तभी मुझे उबासी आएगी। इसलिए मैंने लाइट वगैरह ऑफ़ की है ताकि मेरी ये वाली आप सबकी रिक्वेस्ट पूरी हो सके। अभी मुझे नींद आ रही है। फ्रेंड्स देखिए, मेरे साथ साथ पार्थ भी यहाँ पर उबासी माउथ में होल्ड करने की प्रैक्टिस कर रहा है। करो पार्थ। आपको उबासी आ तो रही नहीं, ड्रामे कर रहे हो आप तो पार्थ। आ रही है? कैसे माउथ में होल्ड कैसे कर रहे हो आप? पार्थ ने बोला है मम्मा मुझे भी ट्राई करना है, तो देखिए मैं बोल रही हूँ पार्थ से, चलिए पार्थ ट्राई करो। करो पार्थ ट्राई। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं मम्मा की तरह कर रहा हूँ। कैसे? ऐसे किया मम्मा ने। मम्मा ने अपने माउथ में होल्ड की है उबासी, आप भी ऐसे ही करो। सोडन, मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं वीडियो को अच्छे से पूरी कर सकूं, और 11:30 बजे से लगी हुई हूँ मैं, और अभी 1 बज गया है। मतलब मुझे कोशिश करते करते जब भी मुझे उबासी आ रही थी तभी मैं मोबाइल को उठा लेती थी और शूट करने लग जाती थी। सो देखिए फ्रेंड्स, आई होप आप सबको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, एंड न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर योर लव, सपोर्ट, केयर, कॉम्प्लीमेंट। थैंक यू सो मच एंड बाय बाय। और अगर ऐसी आप सबकी भी कोई रिक्वेस्ट हो तो अगर मुझसे पूरी हो सके तो मैं ज़रूर पूरी कोशिश करूँगी करने की। बाय बाय। और पार्थ ने भी कोशिश की है। पार्थ की भी कोशिश आप सबको कैसी लगी प्लीज़ बताना मुझे कमेंट करके। आ रही है? कैसे माउथ में होल्ड कैसे कर रहे हो आप?